morning, students. How are you? Now we start our remaining part of chapter 14, and name of topic is unwanted animals in our houses. जो एनिमल्स हम चाहते नहीं कि हमारे घर में हों लेकिन फिर भी वो होते हैं, हम आपको उसके बारे में बताएंगे. देयर आर सम एनिमल्स विच एंटर अवर हाउसेस क्वाइटली व्हेन वी आर नॉट अराउंड एंड ईट अवर फूड. क्या होता है, कुछ ऐसे एनिमल्स होते हैं जब हम अपने घर पे नहीं होते या फिर घर के आसपास नहीं होते तो वो क्या करते हैं, हमारे घर में एंटर हो जाते हैं शांति से और हमारे जो खाने की चीज़ें हैं उनको खा लेते हैं. दीज आर अनवांटेड एनिमल्स. उन्हें कौन से एनिमल्स बोला जाता है? अनवांटेड. दे स्पॉयल अवर थिंग्स एंड समटाइम्स इवन कॉज डिसीजेस. वो क्या करते हैं, हमारी स्पॉयल मीन्स चीज़ों को ख़राब कर देते हैं एंड हमें बीमारियां फैलाते हैं. कॉकरोचेस, लिजार्ड्स, मॉस्किटोज, रैट्स, स्पाइडर, फ्लाइज एंड आंट्स आर एग्जाम्पल ऑफ हार्मफुल एनिमल्स. जो एनिमल्स हमारी चीज़ों को स्पॉइल करते हैं उनके एग्जाम्पल्स कौन से हैं? जैसे कॉकरोच हो गए, लिजर्ड, हम देखते ही हैं घर पे ना ये, तो ये हमारी चीज़ों को स्पॉइल कर देते हैं और हार्मफुल है. दे आर ऑल्सो नोन एज पेस्टर्स. इनको क्या बुला सकते हैं हम? पेस्टर्स भी बुलाते हैं. मोस्ट पेस्टर्स लिव इन ड्रेन्स, डार्क कॉर्नर्स ऑफ द किचन. कुछ पेस्टर्स किस में रहती हैं? ड्रेन्स में, नालियों में, डार्क कॉर्नर जो छुपे हुए हमारे कोने होते हैं किचन के. इन गैप्स ऑफ कैबिनेट्स मीन्स अलमारी के जो गैप्स होते हैं अलमीरा के, वहाँ पे रहते हैं. एंड इन वार्म मॉइस्ट प्लेसेस, या गर्म या मॉइस्ट प्लेसेस पे, नमी वाली प्लेसेस पे रहते हैं. रैट्स, हाउस फ्लाइज एंड मॉस्किटोज आर एक्टिव बोथ ड्यूरिंग डे एंड नाइट. जो रैट्स हैं, मॉस्किटोज हैं, वो कब एक्टिव होते हैं? रात के टाइम पे. रैट्स एंड माइस एंटर अवर हाउसेस एंड निबल ऑन फूड. वो क्या करते हैं, हमारे घर के अंदर एंटर हो जाते हैं और हमारे फूड को कुतरना स्टार्ट कर देते हैं. इफ़ स्वीट फूड इज़ लेफ्ट ओपन, अगर मीठा कुछ है तो वो ऐसे ही पड़ा है, हमने उसको अच्छे से ढका नहीं हुआ, कवर नहीं किया हुआ है. आंट्स गैदर अराउंड इट. जो आंट्स हैं, कीड़े हैं, उसके आसपास इकट्ठे हो जाते हैं एंड स्टार्ट फीडिंग ऑन इट, और उसे खाना स्टार्ट कर देते हैं. समटाइम्स वी इवन सी हाउस फ्लाइज फ्लाइंग ओवर अवर फूड. कुछ टाइम हम क्या देखते हैं कि जो हाउस फ्लाइज, मक्खियाँ होती हैं, वो भी हमारे भोजन के आसपास मंडरा रही होती हैं. कॉकरोचेस कम आउट इन नाइट इन सर्च ऑफ फूड. जो कॉकरोचेस हैं वो रात को निकलते हैं अपने फूड की खोज में, भोजन की खोज में. सम पेस्टर्स लाइक जैसे लिजार्ड्स हैं, किसमें हेल्प करते हैं? बाई ईटिंग इंसेक्ट. वो किसको खा जाते हैं? इंसेक्ट्स को खा जाते हैं, तो हमारी हेल्प करते हैं. फूड टेस्टेड or touched by animal should never be eaten as it is bad for our health. क्या है, अगर कोई फूड किसी एनिमल ने टच कर दिया या टेस्ट कर दिया तो हमें उसे खाना नहीं चाहिए क्योंकि वो हमारी हेल्थ के लिए बैड है. नेक्स्ट, गेटिंग रीड ऑफ पेस्टर्स. हम कैसे मतलब उनसे अपना बचाव कर सकते हैं? कुछ वेज हैं, सम ऑफ द वेज. फर्स्ट वन इज वी शुड क्लीन डिशेज राइट आफ्टर वी फिनिश ईटिंग एंड थ्रू लेफ्ट ओवर इन अ क्लोज डस्टबिन. हमें क्या है, जब हमने अपना खाना ख़त्म कर दिया तो उसके बाद हमें अपने जो लेफ्ट ओवर्स कुछ बचा हुआ है उसको डस्टबिन में फेंक देना चाहिए. वी शुड क्लीन द किचन बाई रिमूविंग एनी क्रम्स और स्पिल्स. हमें अपनी किचन को भी साफ़ कर देना चाहिए. वहाँ पे भोजन के अगर कुछ टुकड़े पड़े हैं, कुछ स्पिल्स वहाँ पे पड़े हैं, तो हमें उन्हें भी रिमूव कर देना चाहिए. सेकंड वन इज फूड शुड ऑलवेज बी केप्ट कवर्ड. फूड को हमेशा कवर करके रखना चाहिए. अनकवर्ड फूड अट्रैक्ट्स फ्लाइज एंड मॉस्किटोज. जो अनकवर मीन्स फूड कवर नहीं किया, वो ढका नहीं हुआ, वो फ्लाइज को अपनी तरफ खींचता है, उसके ऊपर फ्लाइज और मॉस्किटोज आते हैं. हाउसेज शुड बी स्वेप्ट एंड मॉप्ड विद अ डिसइंफेक्टेंट एवरी डे. हमें अपना जो हाउस है उसे साफ या पोछा, डिसइंफेक्टेंट आपको पहले भी बताया था कि जो हम मक्खी मच्छरों से होता है, हमें पोछे में वो डालना चाहिए. पेस्टिसाइड्स शुड बी स्प्रेड ऑन सीवर्स एंड ड्रेन. हमें नालियों पे जो पेस्टिसाइड्स है स्प्रे वगैरह करनी चाहिए. एंड वाटर शुड नॉट बी अलाउड टू कलेक्ट इन पडल्स. जो पडल्स होते हैं, खड्डे होते हैं, वहाँ पे पानी इकट्ठा नहीं होना चाहिए. दिस विल प्रिवेंट मॉस्किटोज फ्रॉम ब्रीडिंग. तो ऐसे वहाँ पे क्या हो जाता है, मच्छर पल जाता है, फिर वो हमें बीमारियाँ फैलाता है. Next is we should try to keep the surrounding of our houses clean by never dumping garbage in the open. It attracts houseflies and cause diseases. क्या है, अगर आपके जो घर पे आसपास आपको जो अपना गार्बेज है, कूड़ा करकट ऐसे ही नहीं फेंकना चाहिए किसी खुले में, क्योंकि उससे वहाँ पे क्या हो जाता है, मॉस्किटोज या हाउस फ्लाइज पैदा हो जाती हैं. वी शुड यूज़ वायर मैश ऑन डोर्स एंड विंडोज़ टू प्रिवेंट इंसेक्ट्स फ्रॉम एंटरिंग द हाउस. हमें वायर मैश यूज़ करनी चाहिए डोर पे और विंडोज़ को, विंडोज़ के ऊपर, ताकि जो इंसेक्ट्स हैं वो घर के अंदर एंटर ना हो पाएँ. नेक्स्ट इज़ एनिमल केयर. हमने जानवरों की जो केयर है वो कैसे करनी चाहिए? पेट एनिमल्स नीड प्रॉपर केयर सो दैट दे स्टे हेल्दी एंड फिट.
क्या है, जो पेट एनिमल्स जो हम घर पे पालते हैं उन्हें अच्छे से केयर करनी चाहिए ताकि वो हेल्दी और फिट रहे। व्हेन एनिमल्स आर सिक और इंजर्ड, जब वो बीमार होता है या जख्मी हो जाता है, दे टेकन टू स्पेशल हॉस्पिटल फॉर एनिमल्स, जो जानवरों के लिए हॉस्पिटल बना है वहाँ पे लेकर जाना चाहिए। अ डॉक्टर हु ट्रीट्स दैम इज़ नोन एज वेटरनरी डॉक्टर और अ वेट। जो एनिमल्स को जो डॉक्टर ट्रीट करता है, जैसे ही हमारे डॉक्टर होते हैं वैसे ही एनिमल्स के डॉक्टर होते हैं, उन्हें क्या बोलते हैं, वेटरनरी डॉक्टर या फिर वेट। इफ़ एन एनिमल फॉल सिक, अगर कोई एनिमल बीमार हो जाता है, वी शुड टेकन दैम टू अ वेट इमीजिएटली, तो हमें तभी उनको कहाँ पे लेकर जाना चाहिए, वेट के पास, मीन डॉक्टरों का एनिमल्स का जो डॉक्टर होता है उसके पास। नेक्स्ट इज काइंडनेस टुवर्ड्स एनिमल्स, कैसे हमें उनकी अच्छे से केयर करनी चाहिए वो बताएंगे। मैनी एनिमल्स इन अवर सोसाइटी आर सफरिंग, कुछ एनिमल्स हमारी सोसाइटी में क्या है, पीड़ित हैं। दे आर अब्यूज्ड और नेग्लेक्टेड, उनकी अच्छे से देखभाल नहीं हो रही, उनके साथ जो व्यवहार है वो अच्छा नहीं हो रहा। सम गो हंग्री ऑन स्ट्रीट्स, कुछ ऐसे ही स्ट्रीट्स में, गलियों में भूखे मर रही हैं। मैनी सफर एट द हैंड्स ऑफ देयर ऑनर्स who either don't understand or don't care about the animals, कुछ अपने जो मालिक के, जैसे कि कोई रखता है उसका मालिक है, या तो वो उन्हें समझ नहीं पा रहा या वो अच्छे से उनकी केयर नहीं कर रहा। एनिमल्स आर अ वंडरफुल पार्ट होते हैं, सबसे अच्छा पार्ट है हमारा। दे ब्रिंग अस जॉय, हमें खुशी देते हैं। मेक अस लाफ, हंसाते हैं। दे गिव अस अनकंडीशनल लव, वो हमें बहुत प्यार करते हैं। वी कैन टेक केयर ऑफ एनिमल्स इन दी, हम जो एनिमल्स की टेक केयर है वो नीचे कुछ पॉइंट्स नहीं है, ऐसे कर सकते हैं। वी शुड फीड स्ट्रे एनिमल्स इन आवर लोकेलिटी रेगुलरली एंड आस्क एडल्ट्स टू गेट देम वैक्सीनेटेड। हमें क्या है, स्ट्रे एनिमल जो ऐसे ही आवारा पशु फिरते होते हैं हमारी लोकेलिटी में, हमें उन्हें खाने को देना चाहिए, फीड देनी चाहिए। एंड आस्क अडल्ट्स को किसके लिए, वैक्सीनेटेड मीन्स उनका टीका वगैरह करना चाहिए। वी शुड रिपोर्ट एनिमल अब्यूज़ और क्रूअल्टी टू दी कंसर्न्ड अथॉरिटीज़, हमें जो पशु पीड़ित हैं वहाँ पशुओं के लिए स्पेशल कुछ कम्युनिटीज़ बनाई जाती हैं, उनको हमें क्या करना चाहिए, रिपोर्ट करनी चाहिए। वी शुड टेक केयर ऑफ आवर पैट्स एंड ट्रीट देम लाइक फैमिली, हमें अपने पेट की अच्छे से केयर करनी चाहिए और उसे फैमिली की तरह ट्रीट करना चाहिए। वी शुड इनकरेज अदर्स टू बी काइंड टूवर्ड्स एनिमल, हमें दूसरों को भी उत्साहित करना चाहिए ताकि वो भी एनिमल से अच्छा व्यवहार करें। वी शुड ट्राई टू अडॉप्ट एनिमल्स एंड नॉट बाई देम, हमें एनिमल्स को अडॉप्ट करने की, ऐसे ही लेने की क्या करनी चाहिए, कोशिश करनी चाहिए, ना कि उन्हें खरीदना चाहिए। ओके स्टूडेंट्स, थैंक्स, हैव अ नाइस डे।